तो जैसा कि दोस्तों आप सबने यह म्यूजिक सुना, तो ये सभी फनी कॉमेडी म्यूजिक आप भी डाउनलोड कर सकते हो, वो भी फ्री में। कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आने वाली। 100% आप इसे अपने वीडियोस में यूज़ कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कॉमेडी फनी म्यूजिक इफेक्ट साउंड डाउनलोड करने के 3 तरीके। इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना जरूर है, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। पहली साइट आपको गूगल पर सर्च कर देनी है चौसिक, CHOSIC। इस तरीके से आप यहाँ पे सर्च करेंगे, जो आपको पहले वाली लिंक दी है उस पर आपको टैप कर देना है। कुछ इस तरीके से आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस सामने आ जाएगा इसका। और यहाँ से आप देखिए करना क्या है आपको, यहाँ पे आपको करना है डाउनलोड रॉयल्टी फ्री म्यूजिक फॉर योर प्रोजेक्ट्स। इस पर आपको क्लिक करना है ब्राउज़र लाइब्रेरी पर। उसके बाद आपको यहाँ पे देख रहे हैं बहुत सारे हमके कैटेगरी मिल जाते हैं, न्यूएस्ट, हैप्पी, क्लाइमेट, और यहाँ पे गेम, क्लेम और व्लॉग, क्रिसमस, मोटिवेशनल, सैड, मतलब बहुत सारे यहाँ से आप म्यूज़िक डाउनलोड कर सकते हैं। आपको फ़नी कॉमेडी म्यूज़िक डाउनलोड करना है, यहाँ पे सर्च में आप क्लिक करेंगे फ़नी। आपको यहाँ पे सिंपल सर्च कर देना है फ़नी, यहाँ पे आप सर्च कर देंगे। तो इसके बाद आपको यहाँ पे फ़नी कॉमेडी जो म्यूजिक है बैकग्राउंड, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे बहुत सारे यहाँ पे हमारे सामने आ चुके हैं म्यूजिक। इसे हम आपको प्ले करके दिखाते हैं कुछ इस तरीके से। डाउनलोड कैसे करना है, यहाँ से आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है तो ऐसे इंटरफेस सामने आ जाएगी। फिर आपको यहाँ पर वही सॉन्ग है तो इसे आपको फ्री डाउनलोड पर क्लिक करना है। और यहाँ से आपको करना क्या है, ये जो कॉपी का ऑप्शन दिख रहा है इसे आपको कॉपी कर लेना है और आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे पेस्ट कर देना है। जो कि सॉन्ग, जिस भी सॉन्ग को आप डाउनलोड करेंगे उसे आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है और अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देना है जिस भी वीडियो में आप लगाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और आपका जो सॉन्ग है वो डाउनलोड हो चुका है यहाँ पे गैलरी में। तो इस तरीके से जो है कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप इसे देख सकते हैं कि फ्री यूज़ इन ऑल प्रोजेक्ट एंड मीडिया यूज़ फॉर कमर्शियल पर्पस मोनेटाइजेशन, मतलब कि आप इसे यूज़ करिए और आपकी जो वीडियो है वो मोनेटाइज भी, और इसे आप डाउनलोड करके अपने यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बहुत सारे यहाँ पे कॉमेडी से भी रिलेटेड हैं। इस पर आप कॉमेडी पे सर्च करेंगे तो यहाँ से आपको कॉमेडी से रिलेटेड बहुत सारे यहाँ पे आपको म्यूज़िक मिल जाएंगे। यहाँ पे आप सिंपल इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके आप अपने फाइल में सीधे आपके डाउनलोड मिल जाएगा। आप इसे फ्री ऑफ में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप चॉइस से आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में म्यूज़िक। चलिए हम नेक्स्ट साइट पर चलते हैं। सेकंड, आपको प्ले स्टोर पर आ जाना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है नाइजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, जिसे 1 लाख लोगों ने डाउनलोड किया है। 4.3 इसकी रेटिंग है। तो यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसे देखिए इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इसे आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। आपको यहाँ पे डाउनलोड कुछ टाइम लग रहा है। तो यहाँ पे जब यह डाउनलोड हो जाएगा तो मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए जैसा कि यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, कुछ है वो डाउनलोड हो चुका है। इसे हम ओपन करेंगे। कुछ इस तरीके से हमारे सामने इंटरफेस सामने आ जाएगा और यहाँ से आपको एग्री कर देना है। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे, जो कि आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आने वाली। अपनी वीडियो में आप इस्तेमाल इसे कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको देखिए मैं आपको कोई एक प्ले करके दिखाता हूँ, जैसे कि जस्ट लाइक मैं ये वाला प्ले करता हूँ। तो यहाँ से देखिए ये प्ले हो गया है। सेकंड यहाँ से आप प्ले कर सकते हैं। थर्ड में प्ले करता हूँ। कुछ इस तरीके से आप प्ले करके देख लीजिए, सुन लीजिए। और यहाँ से आप जो भी आपको डाउनलोड करना हो तो राइट साइड पे आपको बहुत सारे यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। इस तरीके से आप इसे सुन सकते हैं, उसके बाद डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है और आपको अलाउ कर देना अपना फाइल मैनेजर के लिए। यहाँ पे आप जो है ये सॉन्ग है वो आपके फाइल मैनेजर में सिंपल डाउनलोड हो जाएगा, म्यूजिक साउंड इफेक्ट। यहाँ पे आप देख पा रहे हो साउंड, यहाँ पे देखिए डाउनलोड सक्सेसफुल, साउंड इफेक्ट वाज सक्सेसफुली सेव टू योर ऑडियो लाइब्रेरी इफेक्ट फोल्डर। आपको एक फोल्डर बनाना होगा साउंड का, उसमें आपकी सभी जो है कि ये साउंड इफेक्ट वो सेव हो चुकी हैं। कुछ इस तरीके से जैसा कि हम आपको दिखाते हैं। ठीक, चलते हैं अपने फाइल मैनेजर में और यहाँ से आपको फाइल मैनेजर में आने के बाद यहाँ से आपको फाइल मैनेजर में आ जाना है और उसके बाद आपको आना है यहाँ से आपको म्यूजिक में।
म्यूजिक में आने के बाद आपको साउंड इफेक्ट पे आ जाना है और यहाँ से देखिए मैंने अभी जो डाउनलोड किया है वो यहाँ पे आ चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आप डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे सभी शो होंगे म्यूजिक लाइब्रेरी से। तो ये था ये हमारी दूसरी साइट। अब थर्ड साइट पर हम चलते हैं। सिंपल करना क्या है, आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे आपको ओपन करना है YouTubestudio.com आपको सर्च करना है और इसके बाद आपको यहाँ से इसे कंटिन्यू कर देना है। जब यहाँ पे आपकी साइट जो है वो थोड़ा सा ओपन होने में टाइम लग रहा है। अब देखिए यहाँ पे हमारी साइट जो है वो खुल चुकी है। अब आपको इसे यहाँ पर जूम कर लेना है। जूम करने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा म्यूज़िक लाइब्रेरी का ऑप्शन, इस पर आपको सिंपल क्लिक कर देना है ऑडियो लाइब्रेरी का। और यहाँ से देख पा रहे होंगे, मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। अब यहाँ पे आप देखिए यूट्यूब की जो म्यूजिक लाइब्रेरी है, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। यहाँ से आप कोई भी म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जैसे कि आपको इसमें करना क्या है, सिंपल यहाँ पे जो सर्च बॉक्स दिख रहा है इसमें आपको सर्च कर देना है या फिर फ़िल्टर कर देना है। यहाँ से आप करना है आपको मोड पे चले आना है और यहाँ से आपको करना है हैप्पी पर क्लिक कर देना है और अप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे आपको खुशी से रिलेटेड मतलब कि फ़नी रिलेटेड आपको सॉरी यहाँ पर म्यूजिक साउंड मिल जाएंगे। जस्ट लाइक मैं आपको एक चला के दिखाता हूँ, ये वाला मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरीके से 2 मिनट 30 सेकंड का यह म्यूजिक है। इसे आप डाउनलोड कर सकते हो, सुन सकते हो। और इसे देखिए डाउनलोड करने का ऑप्शन मैं बताता हूँ। इस पर जब बगल में आप देखेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है सिंपल। और फिर ऊपर देखेंगे कि नीचे यहाँ पे देखिए सॉन्ग डाउनलोड होने लगा है और इसे आप ओपन करके अपने फाइल मैनेजर में जाके देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पर म्यूजिक इफेक्ट मिल जाते हैं, साउंड इफेक्ट। कुछ इस तरीके से फ्री में म्यूजिक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और यदि आप कॉपीराइट फ्री म्यूजिक, वीडियो, फोटोज़ 100% फ्री में डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखें। इसमें मैंने 5 से ज़्यादा वेबसाइट के बारे में बताया है जहां से आप फ्री में सब कुछ डाउनलोड कर सकते हो और अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो। बाय द वे, अगर आपको यूट्यूब से रिलेटेड कोई और भी क्वेरी हो या फिर अगली कोई टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमारे इंस्टाग्राम ID पर मैसेज कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा और चैनल बना है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।